हम इंसानों की दुनिया से दूर किसी कोने में एक ऐसी अद्भुत और अनोखी दुनिया भी है जहाँ पर सिर्फ और सिर्फ कुदरत का ही राज चलता है। दोस्तों मैं भी अपनी प्यारी माँ को भगवान का स्वरूप मानते हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो मैं बात कर रहा हूँ दुनिया के सबसे बड़े रेन फॉरेस्ट अमेज़न जंगल की, जहाँ ऐसे ऐसे जीव पाए जाते हैं कि जिनकी इंसान कल्पना भी नहीं कर सकता। अमेज़न जंगल अपने अंदर कई ऐसे राज छुपाए हुए हैं जिनके बारे में आज तक वैज्ञानिक भी नहीं जान पाए हैं। ये जंगल इतना घना है कि यहाँ की कई इलाकों में तो आज तक सूरज की रोशनी भी नहीं पहुँच पाई है। और इस जंगल में पाए जाने वाले मच्छर इतने खतरनाक है कि इनके बस एक बार काटने से ही इंसान कई खतरनाक बीमारियों का शिकार हो सकता है। और तो और दुनिया की सबसे अनोखी और रेड डॉल्फिन की प्रजाति जो कि पिंक डॉल्फिन है, वो भी अमेज़न जंगल की नदी में ही पाई जाती है।